मिस्टर पीयूष प्लीज पिक अप द कॉल। पीयूष भाई आपका फोन बज रहा है, कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए। हेलो मिस्टर पीयूष, आप कहाँ पे हो? आपसे कोई बहुत जरूरी बात करना चाहता है, प्लीज अपना फोन उठाइए पीयूष जी। मिस्टर पीयूष प्लीज पिक अप द कॉल। पीयूष जी आपसे कोई बहुत ही जरूरी बात करना चाहता है, प्लीज जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए, वरना आपका फोन कट जाएगा पीयूष जी, क्योंकि बहुत देर से आपका फोन बज रहा है। प्लीज फोन उठा लो।